हेलो गाइस, आज फिर से एक नया हेयर स्टाइल के साथ हम आए हैं। आपको पिक्चर जो स्क्रीन में दिख रही है वैसा स्टाइल कुछ इस भाई को चाहिए था, तो मैंने इसके लिए पूरी कोशिश करी कि मैं उसे एक अच्छा सा बेहतरीन स्टाइल दूं। क्योंकि इसके बाल बहुत डेंस और बड़े हैं, घने हैं, तो मैं चाहता था कि इसको एक ऐसा सटल है लुक दूं जिससे वो बहुत खूबसूरत लगे। बंदा ऑलरेडी बहुत खूबसूरत है और बहुत हैंडसम है, तो हम उसके बालों को और अच्छा बना करके उसके निखार में चार चांद लगाएंगे। Do you like that?